क्या हाल चाल दोस्तों। आज मैं बनाने जा रहा हूँ मैग्नेट, रेफ्रिजरेटर मैग्नेट। एक बना के रखा है, ये आपको दिखा रहा हूँ, और दूसरा बनाऊंगा मैं आपका जो घर में पुराने पड़े हेडफोन हैं उनमें से मैग्नेट निकालिए। अब आपको एक और बना के दिखाऊंगा मैं। ये देखो छोटा सा मैग्नेट, अब इसमें लगा के दिखाऊंगा। ये प्लास से मैंने खोल दिया। अब पेचकस से निकाल के दिखाऊंगा। खराब है, जितने भी हेडफोन पड़े हैं सारे खराब हैं। ये देखिए मैग्नेट निकल गई। और ये मैग्नेट स्क्रू ड्राइवर में चिपका दिया, दूसरा वाला भी चिपका दूंगा। अब इसके ऊपर फेविक्विक लगाएंगे, एक एक बूंद, ज़्यादा बड़ी नहीं, छोटी बूंद। अब इसको इसमें चिपकाएंगे। ये एक तरफ चिपकाया, फूंक मारेंगे थोड़ा ताकि जल्दी चिपक जाए। और दूसरी साइड चिपकाएंगे। चिपकाने के बाद फूंक मारेंगे। लो जी, चिपक गया। अब दोनों बन के तैयार हैं। घर में पड़ी चीज़ों से बनाया है। अब मैं आपको चिपका के दिखाऊंगा। ये लीजिए, फ्रिज आ गया हमारा। अब इसमें चिपकाऊंगा। ये लीजिए, एक, ये दो। कैसा लगा दोस्तों ज़रूर बताना, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। थैंक यू, धन्यवाद। अच्छा लगा ज़रूर बताना, लाइक ज़रूर करना, कमेंट ज़रूर करना।